मुझे नहीं पता था मेरी वजह से ये सब हो जाएगा। तो आज जब चबी टीवी देख रहा होता है मैं उसे टीवी देखने से मना कर देता हूँ और वो मुझसे गुस्सा होकर बाहर चले जाता है, पर मुझे नहीं पता था ये मेरी सबसे बड़ी भूल होगी। अब रूठे हुए चबी को बनाने के लिए मैं उसे बाहर बुलाने जाता हूँ, पर जब बाहर आके देखता हूँ तो वो बाहर होता ही नहीं। तो ढूंढने के लिए उसे मैं बाहर निकल जाता हूँ और ढूंढते ढूंढते रात के 9 बज जाते हैं और वो हमें अभी तक नहीं मिला है। निराश होकर हम घर की तरफ जा ही रहे होते हैं तो तभी हमारे पुराने पड़ोसियों का फोन आता है। फिर हमें पता चलता है चबी हमारे पुराने घर में चला गया है। चबी को लाने के लिए सीधा निकल जाते हैं अपने पुराने घर की ओर। रात का सफर पूरा करके जैसे तैसे पहुंच जाते हैं चबी के पास, फिर उसे जल्दी से लीश में बांध के वापिस लेकर आ जाते हैं घर पे। अब दोबारा कभी चबी को टीवी देखने से मना नहीं करूंगा।